मेरे चैनल पर सभी को नमस्कार। हमारे गुरुजी जो भी जड़ी बूटी के दवा बता रहे हैं उसे सेवन करें, पूरा गारंटी के साथ बता रहे हैं। बूढ़ा या जवान या किसी भी प्रकार के गला में आवाज़ भारी आ रहा है या मोटापन आ रहा है, उसे ठीक करने के लिए आज आपको दवा बता रहे हैं। इसको आप पहचानते होंगे, ये मसाला में पड़ता है, गोलकी है। इसका नाम गोलकी भी है और ये काला मिर्च भी है, ठीक है ना। और इसको जो है सेवन का तरीका अच्छा समझ लें। 10-15 दाना जो है मुंह में डाल लें और डालने के बाद इसको दांत से चिबा लें और चिबाने के बाद एक साइड मुंह में रख लें और रखने के बाद रात में सो जाएं और इसका रस सांस चलता रहेगा और रस चूसते रहें और बीहने होकर इसको सीठी को बिग दें। इसको खाना नहीं है, खाली इसका रस को चूसना है। गला आपको मोटापन, आवाज़ एकदम, गला का आवाज़ सुंदर हो जाएगा और खांसी एकदम खत्म हो जाएगा। खांसी कभी होबे नहीं करेगा। हमेशा इसको यूज करते रहें, गला एकदम फर्स्ट क्लास हो जाएगा, सुंदर हो जाएगा, आवाज़ मीठापन हो जाएगा और खांसी तो होबे नहीं करेगा।